तो देखिए दोस्तों, घंघोर बारिश हो रही है इसमें प्रयागराज में। देखिए हो बारिश का नज़ारा। बाहर का सीन तो नहीं दिखा पा रहे हैं क्योंकि बारिश हो रही, मोबाइल भीग जाएगा। थोड़ा थोड़ा दिखा दे रहे हैं। उसमें प्रयागराज में है। ये हमारा रूम है। अब इधर से हम अंदर का सीन दिखा रहे हैं। इस समय अंधेरा है, लाइट भी कट गई है। साफ सुथरा नहीं दिखाई दे रहा है क्योंकि लाइट है नहीं। ऊपर देख लीजिए, हम इस समय अपने रूम में हैं। यही हमारा स्टडी कक्ष है प्रयागराज में। और उस समय लाइट कट गई, अंधेरा ही अंधेरा है। वही बता रहे हैं ना, बारिश बहुत तगड़ हो रही, बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। देख रहे हो, तो लाइट नहीं है ठीक, इसलिए हम वीडियो नहीं बना पा रहे हैं। अब लाइट आएगी या बारिश कम होगा तो आप लोगों को गंगा में जो पानी बढ़ा हुआ है, गंगा जी, वो सब दिखाएंगे। तो हमें वीडियो इसी यहीं समाप्त करना चाहते हैं। आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। थैंक यू।